नमस्कार जी, मेरा नाम सोनिका है। मैं अम्बाला कैंट दयालबाग से हूँ। आज हम पहुँचे हैं सावन विहार में। अम्बाला कैंट में सावन विहार है। यहाँ पर हमारे साथ मैडम है, इनको बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट निकल के सामने आया है और इनका नाम रजनी है। जानते हैं इनसे कि इनको क्या प्रॉब्लम थी, कितने समय से थी और क्या रिज़ल्ट आया है। मैम आपका नाम बताइए। मेरा नाम मधु है। मैं अम्बाला कैंट 3 सावन विहार में रहती हूँ। मुझे छींके वगैरह और खारिश होना पूरी बॉडी पे और जैसे चेस्ट वगैरह पे कफ वगैरह बहुत ज़्यादा जम जाता था, जिससे मुझे सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती थी। और अब जब से मैंने ये प्रोडक्ट बेनिफिट प्लस लेना स्टार्ट किया है, उससे ये प्रोडक्ट है बेनिफिट प्लस, उससे मुझे काफ़ी फ़र्क पड़ा है। 50 से 60% के लगभग मुझे जो छींके की दिक्कत थी 20 साल हो गए थे और अब मुझे जो काफ़ी फ़र्क लगने लगा है और जो खारिश होती थी मेरी बॉडी पे और उसको भी आराम लगने लगा है। मैम ये खारिश कितने टाइम से थी? खारिश में कम से कम 7-8 साल हो गए थे। अच्छा। और छींके 20 साल हो गए थे। अच्छा। और जो चेस्ट में मेरे कफ जम जाता था और सांस बिल्कुल ब्लॉक हो जाता था मेरा, अंदर से जब रेशा जम जाता था तो सांस लेने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती थी और मैं सांस ले भी नहीं पाती थी। जब से मैंने ये प्रोडक्ट लेना स्टार्ट किया है तब से मुझे बहुत ज़्यादा रिलीफ फील हुआ है, बहुत ज़्यादा आराम मिला है। मैम कितना टाइम हो गया है ये प्रोडक्ट यूज़ करते हुए? मुझे 2 मंथ हो गए हैं। अच्छा। लगभग 2 मंथ। और मैम आप डोज कितनी ले रहे हो अभी? मैं अभी एक सुबह एक शाम को ले रही हूँ। मैम ने डोज भी पूरी नहीं ली अभी, और जैसे कि इसकी डोज थोड़ी 2 सुबह 2 शाम तक जाती है, बट मैम 1 सुबह 1 शाम ले रहे हैं और मैम ने 2 महीने इसको रेगुलर लिया है। उसके बाद भी मैम को इतना अच्छा रिज़ल्ट निकल के सामने आया है कि उनकी लगभग मैम कितने % आपकी प्रॉब्लम जो है वो ठीक है? 50 से 60% के लगभग सही है। ठीक है मैम, आप कंटिन्यू कीजिए मैम इसको, और आपकी पूरी प्रॉब्लम जो है वो जल्द ही ठीक हो जाएगी। थैंक यू मैम। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।